for Alpenliebe. चॉकलेट लेके अश्विनी की एंट्री। सफ़र का पहला दिन देलावाड़ी कैंप, जहां सुकून भी है, एडवेंचर भी, पहाड़ों की खामोशी। और गाइस एक तगड़ी चीज़ बता रहा हूँ, ये जाली जो लगी है ना वो इसलिए लगी क्योंकि यहाँ बाघ हैं और यहाँ गड्ढे हैं कि वहाँ से जंप ना लगा दे। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बाघ हैं, बोले तो टाइगर, पूरा टाइगर रिजर्व एरिया। सिर्फ इस इलाके में 19 हैं, शायद हम लोग के ट्रैक के बीच में दिख जाएं। होप सो ना पहले ही आ गए। यहाँ से भी कोई 2 बॉयज आ जाओ, इधर से खड़े हो जाओ। चलो हारना नहीं, इसको बनाओ ना भाई। नहीं निकला। मैंने देखा था कुछ ये ऐसे नहीं होगा। ये सारा रात खत्म हो जाएगा इसी। लाइट लगे उधर अपन अभी नाचेंगे, अपन वो वाला विधायक जी वाला डांस स्टेप करेंगे। तो चश्मा कहाँ है खाना? ठीक है, सिर्फ उठाना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। ठीक है, बाहर कोड नहीं सीख पाएंगे। तो 1 2 गो। बहुत बड़ी प्रो है ना सर। हाँ रुक जा आ रहा है कैमरा। चलो एक्शन। एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग की वजह से। 4 साल से हमने का वीडियो बनेगा। HR सब्सक्राइब टू माय कचरी बड़ी। अरे सब खुद से निकाल लेगा तुम। चटनी कहाँ है इसके साथ? लेके आओ यार, बढ़िया सा। लोकेश भाई 21 नंबर भी आगे चलो। गर्मेन से दौड़ो यार। आगे बढ़िए भाई, चलना है। चलो आगे आगे। अरे वो अभी नहीं रुक रहा। सर देखो कितने बढ़िया चल रहे हैं भाई। एक कुर्सी इनको। यहाँ तो चेयर आउट हो गई। मेरे बैठने के बाद 3 लोग मेरे ऊपर बैठ गए यार। जिंदगी मेरा गाना, मैं उसी का दीवाना। तो झूमो के नाचो, तो मेरे संग नाचो, गाओ। I am a
dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. ये लोग कहते हैं मैं तभी गाता था जब बोल पाता नहीं था. ये पाँव मेरे तो तभी थिरकते थे जब चलना आता नहीं था. नगमों की मस्ती है मेरी कहानी में, है डांस मेरे लहू की रवानी में. जहान लगा तो झूमो तो नाचो तो मेरे संग नाचो. I am a disco dancer. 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 कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला. कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला. दिल जान गाएंगे रोटी पर शाम मिल आएंगे. शाम से दिल जान गाएंगे. दिल की दुनिया में घर बसाए हो. दिल की दुनिया में घर बसाए हो. जाने मन हम भी तुमसे चाहने सारी करते हैं. जाने मन हम भी तुम पे जाने सारी करते हैं. सांसों का क्या भरोसा कब सांस छोड़ दें. फितरत भी इनकी शायद जैसे तुम ही सी है. तुम ही बताओ तुम पर क्यों ना लिखें गज़ल. तुम ही बताओ तुम पर क्यों ना लिखें गज़ल. हर बात तेरी उर्दू कभी फारसी सी है. एहसास ही नहीं है तुझे दर्द का मेरे. कुछ धुंध है जो दरमियाँ अपने जमी सी है. सोचा कि अब बिताऊं कुछ पल तेरे बगैर. सोचा कि अब बिताऊं कुछ पल तेरे बगैर. तब से ये जिंदगी मेरी ना जिंदगी सी है. गाइए. तुझे देखने के बाद कैसे सुकून पाऊं. गया हाथों से ऐसे आने से तो बैठाना. आँखों में सांसों में नींदों में ख्वाबों में तू ही तू. ओ बावरिया तेरी याद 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 में. तेरी याद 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 में. तेरी याद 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 में कर दिया. ओ बावरिया. ओ बावरिया. ऐसे सभी शहरों जिनको तरस है आता बड़ा. तेरे लिए मैं कहाँ खड़ा. मीलों का हो सालों का हो चाहे वो सफर की परवाह नहीं. मैंने वहाँ होना है पहुँच है जाना वही. तू पहला पहला प्यार है मेरा. तू पहला पहला प्यार है मेरा. तू पहला पहला. भाई जरा उसने सारी दारू के नाम बता दिए. ड्रिंक्स रिलेटेड. ओके. अल्कोहल कॉकटेल मॉकटेल. नाइट कैंपिंग और यहाँ पे हॉरर स्टोरी चल रही है सबकी.
सबकी हालत हुई है खराब। सोच रहा हूँ डरा दूँ बट कहता रहने दो। तो आज का कैलोरी काउंट कोई नहीं करेगा भाई। जफर भाई अपन 12 बजे के गाइस सब सो चुके हैं। मेरा टेंट मिलते हैं डे 2 पार्ट 2। स्टे ट्यून्ड। बाय बाय, गुड नाइट।